नमस्कार दोस्तों, यदि आप भी चाहते हैं कि आपका तोता बोले और अच्छे से बोले, आपसे घुल मिल के रहे, तो दोस्तों उसे आपको थोड़ा समय देना पड़ेगा। यदि आप इन्हें समय नहीं देंगे तो ये आपसे डरते रहेंगे और डरने के बाद या आप टॉकिंग पर नहीं आएंगे। जब ये देख रहे हैं आप कि जब पैरट्स आपके हाथ पर या आपके शरीर पर कहीं पर भी बैठकर जब वो खुजलाना शुरू कर दे अपने पंखों को इस तरह, तो समझ जाइए कि उसकी डर अब निकल गई है और अच्छा से वह बोलेगा। क्योंकि इस तरह से पक्षी तभी करते हैं जब वो अपने आप को सबसे ज़्यादा सेफ समझते हैं, तब वह इस तरह से अपने पंखों को खुजलाते हैं। तो जब वह पैरट आपको हाथ पर बैठकर खुजलाएगा तो वो बोलेगा। दोस्तों, इस चैनल पर बर्ड से रिलेटेड सभी वीडियो दी जाती है। यदि आप भी बर्ड लवर हैं तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो।